إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان ملت اسلامیہ، برادران اسلام، آج بتاریخ 2 ذی الحجہ 1443 ہجری مطابق 1 جولائی سن 2022 عیسوی کے خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کی خدمت میں قرآن و سنت کی روشنی میں اس ماہ مبارک ماہ ذی الحجہ کی خصوصیات، برکات، فضائل اور اس کے اندر انجام دیے جانے والے اعمال کی برکتوں کے تعلق سے کچھ معلومات کے خزانے لے کر آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے والے کو بھی اور سننے والوں کو بھی کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. حضرات، مجھے اچھی طرح سے پتا ہے کہ آج جن حالات سے امت مسلمہ گزر رہی ہے اور جن حالات سے ہم اور آپ جوجھ رہے ہیں گزر رہے ہیں، یہ بڑے عجیب و غریب حالات ہیں اور یہ کوئی نئے نہیں ہیں، یہ کوئی نئے نہیں ہیں، بلکہ یہ ہمیشہ سے رہا ہے اور ہمیشہ سے رہے گا. اسلام شیطان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور شیطان کے پٹھوؤں کے لیے، شیطان کے پجاریوں کے لیے، شیطان کے بندوں کے لیے اسلام ایسے ہی کھٹکتا ہے جیسے کسی کی آنکھ میں تنکا ہو اور وہ کھٹکے. چین اور قرار شیطان کو نہیں آتا. اللہ کے بندے جتنا اللہ کی طرف راغب ہو رہے ہیں، اللہ سے جڑ رہے ہیں، اللہ سے ان کے رابطے مضبوط ہو رہے ہیں، شیطان اسی قدر واویلا مچاتا ہے. اور شیطان کی یہ جد و جہد اور کوشش ہوتی ہے کہ اللہ کے بندوں کو کس طرح سے ایسے ہی نوچ کر کے باہر کر دیا جائے جیسے کسی ماں کے گود سے دودھ پیتے ہوئے بچے کو چھین کر نوچ کر اسے دور پھینک دیا جائے. جتنی تکلیف ماں کو ہوگی اور کتنی تکلیف اس بچے کو ہوگی. شیطان یہ چاہتا ہے کہ اللہ کی رحمتوں، مغفرتوں، بخششوں سے مسلمانوں کو، کلمہ پڑھنے والوں کو محروم کر دیا جائے. اس لیے وہ نت نئے حربے اختیار کرتا ہے، نت نئے چال بازیاں اختیار کرتا ہے، نت نئے ڈائیلاگس استعمال کرتا ہے، ایسے نعرے استعمال کرتا ہے جس سے تم بھڑک جاؤ، مشتعل ہو جاؤ، تمہارے دل و دماغ میں آگ لگ جائے، کھڑے ہو جاؤ، نکل جاؤ، باہر ہو جاؤ، قتل و غارت گری کرو، مار پیٹ کرو، لڑ جاؤ، بھر جاؤ، جان کی بازی لگا، یہ تمام سب تاکہ اسے تمہیں باہر نکال کر کے تمہیں ٹھوکے، پیٹے، کاٹل، ختم کرے. یہی شیطان کی اچھا ہے. یہ جو ماہ مبارک حرمت والا مہینہ ہے، ماہ ذی الحجہ، حج کا مہینہ، 3 مہینے مسلسل، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر منہا فی کتاب اللہ، اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی کتاب میں 12 مہینے اللہ رب العزت نے رکھے ہیں. کتنے مہینے؟ 12 مہینے اللہ کی کتاب یعنی قرآن کریم کے اندر موجود ہیں. یوم خلق السماوات والارض، جس دن سے زمین اور آسمان کو اللہ نے پیدا فرمایا ہے، منہا 4 حرم، اس میں 4 مہینے حرمت والے مہینے ہیں، یعنی ایسے مہینے ہیں جن کا احترام کرنا ہر ایک کے لیے ضروری ہے. اب آپ اندازہ لگائیے، یہ 4 مہینوں کا احترام کوئی نیا نہیں مسلمان کر رہے، بلکہ اس زمانے کے مشرکین مکہ بھی، کفار قریش بھی، کفار مکہ بھی ان 4 مہینوں کا احترام کرتے تھے.
तीन महीने तो मुसलसल हैं, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम। तो ज़िलक़ादा को क़ादा यक़ुदु के माने होते हैं बैठना, आपको पता ही है, इक़ईद उब्द है कि नहीं है, तो इसका मतलब ये होता है बैठने वाला महीना, मतलब यानी न लड़ाई हो, न भिड़ाई हो, न कोई किसी के ऊपर कत्ल हो, न गारतगरी हो, न खून हो, न कुछ, हुरमत वाला महीना। इसमें कुफार मक्का भी, मुशरिकीन मक्का भी एहतराम करते थे और लड़ाई भिड़ाई नहीं करते थे, जंग वंग बंद। इसी तरह ज़िलहिज्जा के अंदर भी जंग वगैरह बंद, मुहर्रम के अंदर भी जंग वगैरह बंद, फिर रजब के अंदर भी एक महीना वो जो आता था उसके अंदर वो भी हुरमत वाला महीना। तो ये हुरमत वाला महीना अल्लाह ने हमारे लिए भी रखा हुआ कि हम इसके अंदर न लड़ाई करें, ना फितना करें, ना कत्ल करें, ना गुनाह करें, ना गुनाह कत्ल खून हमेशा लड़ाई झगड़ा हराम है, इस्लाम ने मना किया है। लेकिन बिलखसूस इस महीने की इज्जत करते हुए, एहतराम करते हुए, जैसे बच्चे होते हैं हमेशा शरारत करते रहते हैं लेकिन अगर बाप को देखते हैं बड़े शरीफ बन जाते हैं, मुंह बना करके ऐसा लगता है जैसे कि अभी आसमान से उतरे हुए हैं, जिब्रील से मिल के आ रहे हैं, इतने शरीफ बन जाते हैं। लेकिन जैसे ही उस्ताद या बाप की नजर से ओझल हुए वही शैतानियत शुरू हो जाती है कि नहीं अजीजा निगरानी। तो हालांकि वो शरारत बाप की मौजूदगी में भी गलत है, उस्ताद की सामने, उस्ताद के सामने भी गलत है और उस्ताद के पीछे भी गलत है, लेकिन बहरहाल। तो इस तरह से अल्लाह तबारक तआला ने इन महीनों को मोहतरम बनाया है ताकि इसकी इज्जत करो, इसका एहतराम करो। कुफार भी इसका एहतराम करते थे, लड़ाई झगड़ा मार पीट नहीं करते थे, बैठ जाते थे। ज़िलहिज्जा ये हज वाला महीना है, ज़िलहिज्जा दो माने हैं इसके, एक तो हज वाला महीना है, आपको पता ही है 13 तारीख तक हज हो जाता है, इस महीने की 13 तारीख को हज खत्म हो जाता है। इसी तरह से ये महीना आखिरी भी है, साल का आखिरी महीना है, साल का आखिरी महीना कुर्बानियों से इसका आगाज होता है, इंतहा होती है, साल के आखिरी महीने की इंतहा कुर्बानियों से होती है, अल्लाह अकबर। और यही वो महीना है जिसमें सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने लाडले, अपने प्यारे बेटे को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मैदान मिना के अंदर छुरी से ज़बह किया था, अल्लाह के हुक्म से कुर्बानी दी थी, और वो अल्लाह का फजल और उसकी मदद और उसकी नुसरत थी कि उस अल्लाह ने इस्माइल को बचाकर और उस छुरी के नीचे जन्नती मेढ़ा ला करके रख दिया और वो जानवर ज़बह हो गया। और इस तरह से क़यामत तक आने वाले मुसलमानों के ऊपर ये कुर्बानी सुन्नत इब्राहिमी तस्लीम हो गई और साहब निसाब के ऊपर ये वाजिब करार दे दी गई कि हर आदमी कुर्बानी। क्या गलत कहने का मतलब यह है कि ये सूरह तौबा की आयत है कि इसके अंदर 4 महीने हुरमतों वाले हैं, इन चार, ये 4 महीने जैसा कि मैंने बताया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित है कि मुसलसल 3 महीने जो है मुहर्रम, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा और मुहर्रम, और चौथा महीना कौन सा महीना है, माशाल्लाह। हाँ, हमारे साथ रहिए, इसका मतलब बड़े गौर से आप खुतबा सुन रहे हैं, अल्लाह ताला मुबारक है। रजब का महीना जो जमात सानी और शाबान के बीच में आता है, बहरा यह हदीस बुखारी और मुस्लिम के अंदर है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस मुसलसल ये 3-4 महीने हमारे लिए 3 महीने हुरमत के और आखिर में रजब के महीने को भी हमारे लिए हुरमतों वाला महीना करार दिया है। ये मौजू मैंने इस महीने के एतबार से, आज देखिए पूरी दुनिया के अंदर शैतान नंगे नाच नाच रहा है और शैतानी हरकत शुरू है, मैं इस मुनासबत से, इस महीने की मुनासबत से मैं अपने मुसलमान भाइयों से, चाहे वो भारतीय मुसलमान हो चाहे वो पूरी दुनिया के मुसलमान, सारे मुसलमानों से, बिलखसूस भारतीय मुसलमानों से, इंडियन मुस्लिम्स से और पूरी दुनिया के मुसलमानों से मैं ये दरख्वास्त करूंगा अपने हमजुबान लोगों से जहां जहां मेरी आवाज जा रही है, अल्लाह के लिए सब्र और तहम्मुल का दामन न छोड़ो। इस महीने का एहतराम तो कुफारे मक्का भी किया करते थे, मुशरिकीन मक्का भी किया करते थे, किसी से इंतकाम नहीं लेते थे, किसी को कत्ल नहीं करते थे, चोरी चकारी चमारी झूठ फरेब दगाबाजी कत्ल खून लड़ाई बरसहा बरस की जंगें इन महीनों के अंदर कुफारे मक्का भी इन महीनों के एहतराम में बंद कर दिया करते थे। और तुम कैसे मुसलमान हो, तुम कैसे मुसलमान हो कि अपने नबी के से मोहब्बतों का दम भरते हो और अपने नबी से इश्क की बात करते हो और तुम्हारे नबी के खिलाफ अगर कोई आवाज उठाता है तो उसको तुम कत्ल करते हो, तुम कवानीन को अपने हाथों में लेते हो। क्या इस्लाम ने यही तुम्हें दर्स दिया था, इस्लाम ने यही तुम्हें तालीम दी थी, तुमने इस्लाम को रुसवा किया, तुमने नबी को जलील करने की कोशिश की, तुमने मोहब्बतें और इश्क रसूल के नाम पर इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की है, तुम इस लायक नहीं हो कि तुम इस रूए जमीन पर जिंदा रहो, तुम्हें खत्म कर दिया जाए, तुम्हें मिटा दिया जाए। लेकिन तहकीक की जाए कि इनके पीछे कौन कौन लोग हैं,
हिंदुस्तान की सरजमीन पर जो कुछ कांड कुछ दिन पहले भी हुआ, राजस्थान उदयपुर पूरी दुनिया के अंदर यह आवाज जारी, और यह दुश्मनान इस्लाम की साजिश भी हो सकती है इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करने के लिए। कुछ नहीं कहा जा सकता है, कुफ्र कहां कहां नंगा नाच नाचता है, जालिम क्या क्या कर सकते हैं, इन जालिमों से कोई भी चीज नामुमकिन नहीं है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन हम इसकी मजम्मत करना चाहिए हमको, हम मुसलमानों को, कि किसी मुसलमान को इस्लाम ने यह हक नहीं दिया है कि जिस मुल्क के अंदर रहे या किसी भी मुल्क के अंदर उस मुल्क का कानून अपने हाथों में ले, ना, बल्कि इस्लाम ने अगर किसी को अगर कोई इस्लाम को गाली भी दे रहा है, कुरान को गाली दे रहा है, अल्लाह को गाली दे रहा है, तौहीन कर रहा है, तो इस्लाम ने उसे यह हुक्म दिया है कि उस वक्त की जो हुकूमत है वह उसके खिलाफ कानूनी तौर पर कानूनी कार्रवाई करेगी। अवाम को, पब्लिक को, जनता को यह हक हासिल नहीं है कि वो अपने हाथों से किसी के ऊपर कत्ल करें, किसी का खून करें, किसी का मर्डर करें, किसी को सताएं, किसी को अजियत पहुंचाएं। ऐसा करने वाला मुजरिम होता है, पापी होता है, गुनहगार होता है। इसकी मरम्मत हर मुसलमान को करनी चाहिए। अब कोई ये कह सकता है सामने वाला हमें ऐसा कर रहा है, सामने वाला हमारे साथ ये व्यवहार कर रहा है, ये सलूक कर रहा है, हमारे बाल बच्चों को मार रहा है, हमारे घरों को उड़ा रहा है, हमारे नबी को गालियां दे रहा है, हमारे कुरान, तो ठीक है गाली दे रहा है, अल्लाह है कि नहीं है? अल्लाह के नबी को गाली ही सिर्फ आज ही दी जा रही है। अमा जब अल्लाह के नबी जिंदा थे तो पत्थरों से आपको लहूलुहान भी किया गया। अल्लाह के नबी जिंदा थे तो आपके सरे मुबारक पर ऊंट की ओझड़ियां तक डाली गई। अल्लाह के नबी जिंदा थे तो आपकी आपकी ब्याही बेटियों को, जवान बेटियों को, कुफार के यहां जो ब्याही थी, तलाक दे करके नबी के घर के अंदर उनको डाला गया। कितना सताया गया हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन हमारे लिए उस्वा है, नमूना है, हमारे लिए बच्ची की जिंदगी तुम्हारे पास क्या है? डालिए, हम तो नबी से मोहब्बत करते हैं, नबी से प्यार करते हैं, नबी से मोहब्बत बरहक है। लेकिन अगर मोहब्बत करते हो तो नबी का नमूना, नबी का कैरेक्टर, नबी का सलूक, नबी के आदाब, नबी का तरीका भी तुम्हें बनाना पड़ेगा, वरना तुम झूठे हो, मक्कार हो, अय्यार हो। नबी के नाम पर अपनी रोटियां सेकते हो, अपने जज्बात को ठंडा करते हो, तुम बिकाऊ हो, तुम बिके हुए लोग हो, शैतान के हाथों तुम्हें बेचा गया, बिके हो, तुम सही नहीं हो सकते, तुम फ्रॉड हो, गलत हो, तुम झूठ हो, इस्लाम के नाम पर कलंक का टीका हो। इस्लाम दहशतगर्दी का हुक्म नहीं देता। इस्लाम किसी को भी, बेगुनाह हो या गुनहगार हो, किसी अवाम को, किसी पब्लिक को अपने हाथ में कानून लेने का हुक्म नहीं देता। अगर इस्लामी ममलकत और इस्लामी सल्तनत है तो उस वक्त की हुक्मरान इस्लामी कानून के हिसाब से उसको गिरफ्तार करके वो हाकिम उसे सजा देगा। और जहां इस्लामी हुकूमत नहीं है वहां उस मुल्क का कानून है, उस देश का नियम है, रूल्स रेगुलेशन है, उस मुल्क के कानून की वो होगी, पैरवी की जाएगी, और उस मुल्क के कानून के हिसाब से ऐसे जालिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। हम कौन होते हैं? हम चले इंतकाम लेने, बदले लेने? ऐसे लोगों को जीने का कोई हक नहीं। इसलिए मैं अर्ज ये कर रहा था कि ये महीना हुरमतों वाला महीना, शैतान खेल गया। दो खिलंदरों जलीलों ने दाढ़ी रखकर, टोपी लगाकर, नाम का मुसलमान, पता नहीं काम का भी है कि नहीं है, क्योंकि ऐसे गेम्स बहुत सारे भारत के अंदर हो रहे हैं। दाढ़ी रखवाकर, टोपी लगवाकर मस्जिदों के अंदर खिंजीर का गोश्त फेंकवा रहे हैं, गैर मुस्लिमों के इबादत गाहों में गाय का गोश्त डलवाकर फसाद करवाते हैं। ऐसे अय्यार और मक्कारों को जानते हुए भी अगर कोई कानून अपने हाथ में लेता है तो वो इस्लाम का दुश्मन है, वो नबी का दुश्मन है, वो दीन का दुश्मन है, वो मुसलमान नहीं हो सकता। इसलिए कानून को अपना काम करना चाहिए और ऐसे लोगों को कैफर किरदार तक पहुंचाना चाहिए। ये ढोंगी हैं, ये मक्कार हैं, बहरूपी हैं। ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? इस महीने की मुनासबत से उन्होंने इस महीने की हुरमत को तार तार किया, इस महीने की इज्जत और आबरू को, जो कुफार भी रखते थे कि अपने बाप दादाओं की लड़ाइयों से अपने हाथ रोक लिया करते थे, इन जलीलों ने नबी का नाम लेकर नबी के दीन को रुस्वा और बदनाम किया है। मुसलमानों को मुसलमानों की इज्जत और आबरू को चौराहों पर नीलाम करने की कोशिश की। बोलो किए कि नहीं किए? आज जो हालात हो रहे हैं, इस्लाम को गालियां दे रहे हैं वो शयातीन, वो जालिम मुसलमानों को गालियां दे रहे हैं। किस किस को गालियां दे रहे हैं? ये काम इनका, शैतान का काम है। इस्लाम फल रहा है, फूल रहा है, अमन और शांति की खुशबुएं पूरी दुनिया में फैल रही हैं, तो शैतान थोड़ी बैठेगा सुकून और इत्मीनान से। उसका तो काम ही है तशवीश करना। और तुम इतने होशियार नबी और इतने पाकबाज और इतने अखलाक और इतने प्यारे नबी,
जिनको मारा भी गया, काटा भी गया, पीटा भी गया, लहूलहान भी किया गया, फिर भी आपने दुआएं दी। तुम्हें पता नहीं मक्के की सरजमीन पर नबी कायनात जा रहे हैं, गली में एक बुढ़िया एक रोड पर अपना बड़ा सा गट्ठर लेकर के खड़ी हुई, नबी कायनात वहां से गुजरे। आपने पूछा, अम्मा क्या बात है, क्यों खड़ी हो? कहा, बेटा मक्का छोड़ के जा रही। कहा, क्यों? कहा, इसलिए कि यहां पर एक पागल पैदा हुआ है, एक मजनू पैदा हुआ है, एक दीवाना पैदा हुआ है, जादूगर है, जादूगर है, उसके खौफ से, उसके डर से मैं जा रही हूं मक्का छोड़कर, मैं यहां नहीं रहना चाहती, वरना बाप दादाओं के दिन से मैं फिर जाऊंगा। कहा, अच्छा वो क्या कहता है? कहा, वो कहता है एक अल्लाह को मानो, बस एक अल्लाह की इबादत करो। वो कहता है मैं नबी हूं, वो कहता है मैं रसूल हूं, वो बाप दादाओं के दिन से फिरा हुआ। नबी कायनात मुस्कुराए। आपने कहा कि तुम्हें कहां तक पहुंचाना है, क्या क्यों खड़ी? कहा, यह गठरी, मैं बूढ़िया हूं, नहीं ले जा सकती, मैं फलानी जगह जाना चाहती हूं, मुझे वहां तक कोई पहुंचा दे। नबी कायनात ने गठरी उठाई, है यह है नबूवत का अखलाक, सलाम उस पर कि जिसने गालियां खाकर दुआएं दी, ये मेरे नबी का अखलाक। और तुम टोपियां पहन के दाढ़ियां रखकर इस्लाम का नाम बदनाम करते हो। मैं तो यह कहता हूं ये झूठे लोग हैं, ये बिकाऊ लोग हैं, ये शैतान के हाथों बिक करके इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करने की इन्होंने कोशिश की है। वल्लाह बतला रहा हूं, मुझे तो नहीं यकीन है, वो तो नाम बहुत सारे इस दौर में क्या से मुजरिमों को पकड़ते हैं तो सऊदी अरब वाली का रुमाल ओढ़ा ओढ़ा करके पुलिस वाले दिखाते हैं, नाम नहीं बताते लेकिन उससे पहचान में आ जाता है ये मुसलमान है। हाँ, क्योंकि हमारे देश के लीडर भी कहते हैं ना, लिबासों से लोगों को पहचान में आती है। है, है, है। तुम मुसलमान इतने अहमक हो गए, बेवकूफ हो गए, शैतान के हाथों ऐसे छलेंद्रे बन गए। सबर किया था तुमने, वल्ला तुम्हारी मस्जिद टूटी, तुमने सबर किया, तुम्हारे कानून के अंदर इंटरफियर किया गया, तलाक का मसला हो, निकाह का मसला हो, हर मामला में तुम्हें शिकार बनाया गया, लेकिन तुमने बहुत तहम्मुल और बर्दाश्त का, वल्लाह बतला रहा हूं, तुमने वो किया, लेकिन सब्र और जब्त का तुमने एक रिकॉर्ड कायम किया, बेनजीर मिसाल तुमने पेश की मुसलमानों, लेकिन तुमने अपने देश में इन दो खबीसों की वजह से, कैलेंडरों की वजह से आज पूरा सब्र का मसला खत्म हो गया और आज पूरी दुनिया को रुसवाइयों के ये चंद शयातीन कर रहे हैं। खैर, नबी कायनात का नमूना और नबी के मोहब्बत करने वालों सुनो, नबी ने गठरी उठाई अपने सर पे रखा, बुढ़िया पीछे पीछे, नबी कायनात आगे आगे रास्ता बताती, उसकी मंजिल आई, कहा बेटा यही मुझे छोड़ दे। अल्लाह के नबी ने गठरी उठाई और वहां रखी, कहा बेटा कोई मजदूरी वजदूरी? नबी ने फरमाया, नहीं अम्मा, मैं तो तुम्हारी खिदमत के लिए आया। कहा, तू बहुत अच्छा लड़का है, बड़ा खूबरू है, बड़ा नेक है, बड़ा प्यारा बच्चा है, बेटा मैं तुझे एक नसीहत किए देती हूं, देखना पैसा ठीक है, तू रुपया पैसा नहीं चाहिए तुझे, लेकिन उस दीवाने के करीब न जाना कभी, वो जो मक्के के अंदर पैदा हुआ वो मजनू है, पागल है, उसकी बात कभी ना सुनना। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, नबी कायनात के लबों पर फिर मुस्कुराहट खेली। कहा, अम्मा तुमने उसको देखा है, उसके चेहरे को कभी देखा है? उसने कहा, मैंने तो कभी नहीं देखा उसको, लेकिन लोग कहते हैं, लोगों से मैंने सुना है कि वो जो दीन बता रहा है वो दीन बड़ा भयानक, खतरनाक और डेंजर है, वो जो कुरान बता रहा है वो कुरान लोगों को, बाप दादाओं को खत्म करने की तालीम देता है, वो रसूल अपने आप को कह रहा है, लोग बताते हैं कि वो पागल है, वो दीवाना है, वो तो लोगों को जुदा करने की शिक्षा और तालीम देता है, इसलिए मैंने देखा तो नहीं है बेटा लेकिन मैंने सुना है। नबी कायनात ने कहा, नजर उठा के मेरे बारे में तेरा क्या ख्याल है? कहा, तू तो बड़ा खूबसूरत लड़का, बड़ा खूबसूरत लड़का है। कहा, जिस मोहम्मद को तू सुन करके नफरत कर रही है, तेरे सामने वो सरापा मोहम्मद खड़ा हुआ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुढ़िया की आंखें चकाचौंध हो गई, आंखों से आंसू जारी हुए। कहा, तू ही मोहम्मद, तू ही रसूल है, तू ही है, तुझे लोग पागल कहते हैं, अरे तुझे खुद दीवार
जाने हैं। तू तो इतना अच्छा उतने अखलाक का मालिक है कि मेरी इतनी तूने मदद करी, जा जा बेटा, तेरा दीन इतना सच्चा, तू कितना सच्चा, यह चेहरा झूठ होकर नहीं हो सकता। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मैं कलमा पढ़ती हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद हकीकी नहीं और तू अल्लाह का सच्चा रसूल है, सच्चा नबी है। ये मेरे नबी ने इखलाक पेश किया था और आज तुम आशिक रसूल बन के किरदार, किसने तुम्हें यह नारा दिया, किसने तुमको यह हक दिया कि सरतन से जुदा करो, किसने हक दिया? पब्लिक को इस्लाम ने हक नहीं दिया है। हाथ काटने का हुक्म इस्लाम ने जरूर दिया है, रजम करने का, पत्थर मारने का हुक्म ने जरूर दिया है, लेकिन अवाम को हरगिज नहीं दिया है, अवाम को हरगिज नहीं दिया। अरे रसूल रहमत ने तो इतनी रहमत फरमाई थी, अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, रसूल ने तो इतनी रहमत फरमाई थी, इतनी रहमत फरमाई थी कि लोगों, अगर तुम्हारे बस्तियों में, तुम्हारे समाज में, तुम्हारे खानदान में कोई शख्स जुर्म करता है, गलत करता है, अपने मामलात आपस में हल कर लिया करना, मेरे पास फैसला लेके आना। अगर मेरे पास फैसला मेरी अदालत में आया तो मैं किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह से उसका फैसला करूंगा। तो हाथ भी कट सकते हैं, गर्दन भी कट सकती है, जाओ अपने में मामला हल कर लो, अल्लाह माफ करने वाला, बख्शने वाला है। यह है रहमतुल्लिल आलमीन का लाया हो दीन, दीन रहमत है। अल्लाह अकबर, क्या तरबियत की थी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि खातून पहुंचती है, पेट हमल से है, पेट में बच्चा है, ईमान चमक रहा, दमक रहा, तरबियत थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह का खौफ खशियत। हमने जिना किया, जुर्म किया है, पाप किया है, पाप का घड़ा फूल गया है, ये समाज के लिए, माशरे को अपनी जगह, मैं तो इस्लाम पे अल्लाह को क्या मुंह दिखाऊंगी। वो पाकबाज खातून नबी की खिदमत में पहुंचती, तहिर या रसूलल्लाह, अल्लाह के नबी मुझे पाक कर दिए। कहा क्या हुआ? कहा मुझसे जिना जैसा जुर्म सरजद हो गया है, मैंने जिना कर लिया, मेरे पेट में मेरे बदकारियों का बच्चा पल रहा है। नबी कायनात ने फरमाया ठीक है, लेकिन जुर्म तूने किया है, इस मासूम बच्चे ने तो जुर्म नहीं किया है, जाओ जब ये बच्चा पैदा हो जाएगा तब तुम आना, अभी नहीं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, क्या रहमतुल्लिल आलमीन है, क्या अदल है, क्या इंसाफ है मेरे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम उस नबी के पैरोकार हैं जो अपने हर खुतबे में, अपनी हर तकरीर में, इन्नल्लाह यामुरकुम बिल अदल वल एहसान व ईताई ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फहशाई वल मुनकर वल बग़ी, हर खुतबे हर तकरीर के आखिर में जो ये दर्श दिया करता था कि ऐ लोगों, अल्लाह तुम्हें अदल का हुक्म देता है, इंसाफ का हुक्म देता है, जस्टिस करने का हुक्म देता है, एहसान और भलाई करने का हुक्म देता है, खैर और भलाई का हुक्म देता है, बुराइयों से रोकने का हुक्म देता है, भलाइयों के करने का हुक्म देता है, बेहयाई बेशर्मी शराब जुआ सट्टा कतल गारतगरी मुनकरात फवाहिश सबसे रोकने का हुक्म देता है। ऐ लोगों, रुक जाओ ताकि तुम कामयाब हो जाओ। मेरा नबी तो आवाम को, पब्लिक को, दुनिया को यह तालीम देता है और तू आशिके रसूल का नाम लेकर कत्ल कर रहा है बेगुनाहों को, जाकर के उनके गर्दन का तुझे अथॉरिटी किसने दी? गवर्नमेंट मौजूद है, कानून मौजूद है। अरे अगर वो इंसाफ नहीं करता तो तूने क्या समझा हुआ मेरे नबी ऐसे ही है? अब कयामत तक मेरे नबी का कोई मददगार नहीं, मेरे नबी की हिमायत करने वाला कोई नहीं? अरे अल्लाह ने तो यह फरमाया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, हमने इस दीन को उतारा है, इस दीन की हिफाजत तू क्या करेगा? हम करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ने खुद हिफाजत की जिम्मेदारी ली है। तुमको किसने हक दिया? तुमको किसने यह हक दिया किसी को कत्ल करने का, किसी को मार डालने का? किसने हक दिया तुमको? नबी अल्लाह, ये अल्लाह ने हिफाजत, अल्लाह ने अपने नबी की तौहीन वालों के लिए, इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ईन, इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ईन, अल्लाह ने फरमाया मेरे हबीब, अरे तेरी शान में अदना गुस्ताखी करने वाले, तेरा मजाक उड़ाने वाले, मेरे दीन का तमस्कर उड़ाने, हम खुद उनके लिए काफी, हम खुद उनके लिए, बोलो तुम क्या करोगे? पैदा करने वाला काफी, ऐसा मरोड़ेगा इनको, हिलाक करने वाले, ये हिलाकत की अलामत है। जो इस्लाम को गाली दे, कुरान को गाली दे, अल्लाह को अपने माबूद को गाली दे, जो उनके हिलाकत और तबाही के दिन करीब आ गए, जैसे जब चूंटी को मौत आती है पर उगाते हैं, ऐसे ये समझ लो इन जालिमों को मौत आने वाली है, हिलाको बर्बाद होने वाले हैं। हम तो निहत्थे, हमारे पास तो चाकू भी नहीं है, हमारे पास चाकू निकल जाता है तो लोग हमारे ऊपर इल्जाम लगा देते हैं कि कलाशनकोव इसके घर से निकला है,
है कि नहीं? AK-47 Z-55 पता नहीं क्या क्या हथियार, तोप और टैंक निकले हैं, तलवारें निकली, और खुद तोप और टैंक लेके दंदनाते फिरते हैं। फिरो, सब कुछ करो, ये मुल्क अल्लाह का मुल्क है। ये किसका मुल्क है? तुम्हारे बाप का या किसी के बाप का नहीं है। ये आसमान, ये जमीन, ये धरती, ये आकाश, ये चंद्रमा, ये अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज्जु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा व बियदिल खैर। ये हमारे अल्लाह का मुल्क है। किसका मुल्क है? तुम्हारे अल्लाह का मुल्क है। अल्लाह सिर्फ हमारा नहीं है, अल्लाह जर्रे जर्रे का अल्लाह है। यहूदी का भी अल्लाह है, नसारा का भी अल्लाह है, गैर मुस्लिमीन जालिमों का, काफिरों का, मुशरिकों का, मोमिनों का, फासिकों का, फाजिरों का, सबका कौन है मालिक? बोलो, या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तुमको भी, तुम्हारे पूर्वजों को भी, बाप दादाओं को पानी के एक बूंद से इंसानी शक्लो सूरत बनाने वाला तुम्हारा रब है, मालिक कौन है? अल्लाह। उसी की इबादत करो। बगावत करते हो, गद्दारी करते हो, जलील हो, अल्लाह को गालियां देते हो, दो गाली, धर्म में किसको गाली देना, किसको मारना पीटना। हमारा धर्म तो यह कहता है, ला तसुब्बल्लज़ीन यदउना मिन दूनिल्लाही, ए मेरे, मेरी इबादत करने वालों मुसलमानों, अल्लाह अपने खास बंदों से मुखातब, ए मेरी इबादत बंदे ही और मुझे, मेरे, मुझे मानने वाले मुसलमानों सुनो, अल्लाह के सिवा जो गैरों को पुकारते हैं, अल्लाह के सिवा जो गैरों को मुश्किल कुशा समझते हैं, अल्लाह के सिवा जो दूसरों को अपना अपना मालिको मौला समझते हैं और उनके सामने भीख मांगते हैं, फरियाद करते हैं, उनको उठते बैठते पुकारते चिल्लाते उनके नारे लगाते हैं, जो मखलूक हैं उनको गालियां मत दो, उनके माबूदों को बुरा भला बोलो। यह हमारा दीन है, यह इस्लाम है, और जिसने गलत हरकत की है उसने इस दीन का मजाक उड़ाया है, उसको बराबर सजा मिलनी चाहिए और करारे वाकई सजा मिलनी चाहिए, और जैसा कानून है उस हिसाब से उसको सजा मिलनी चाहिए। जिस मुल्क के अंदर भी कोई ऐसा करे, हम उस मुल्क के कानूनदानों से, जिम्मेदारों से अपील करते हैं, उसको अपने देश के हिसाब से कानूनी सजा दो, और बल्कि हमारी बात मानो तो कत्ल के बदले कत्ल है, खून के बदले खून है, मारो, खत्म करो, पता चल जाएगा। लेकिन तहकीक करो कि इन शयातीन के पीछे कितने शयातीन चेहरे छुपे हुए हैं। समझ में बात आई? वो है मालिकुल मुल्क, ये अल्लाह का मुल्क है, अल्लाह की जमीन है। तुम इनकार करो, कोई अपने बाप से इनकार करे, ऐसे भी लोग हैं ना जो अपने बाप को नहीं मानते, लात मारते हैं, मां को नहीं मानते, पेट से पैदा हुए, जिस मां ने अपने छातियों का दूध पिला उस मां को लात मारते हैं, इनकार कर देते हैं। तो जब पैदा हुए अपने मां के पेट से उसी को नहीं मानते, तो अल्लाह तो जिसने जमीन दिया, जिसने आसमान दिया, जिसने आंखें दी, जिसने नाक दिया, जिसने जुबान दिया, उसका इनकार करने में तो इन अहमकों का, हमारों का, गदों उलाई का कल आने आम बलहुम अजल। इसीलिए रब ने फरमाया, जो अल्लाह के सिवा गैरों को पूजते हैं, चाहे खड़ा करके पूजे, चाहे बिठा के पूजे, चाहे सुला के पूजे, चाहे लकड़ी पेड़ पत्थर पूजे, चाहे कुछ भी पूजे, ये जानवर हैं, बल्कि जानवरों से भी बदतर हैं। अजीजा ने किरामी, ये माह मुबारक जिसमें हम सांस ले रहे हैं बड़ी अजमतों वाला महीना है। ये दर्स मुझे देना था ये कि इस महीने की अजमत का ख्याल रखो, इस महीने की आबरू का ख्याल रखो। अपने बाप के सामने किसी, जिस बाप ने किसी को गाली ना दी हो, जिस बाप ने किसी को थप्पड़ ना मारा हो, उस बाप के सामने किसी बेगुनाह को तुम मारोगे, कत्ल करोगे, खत्म करोगे, तो उस बाप को गुस्सा नहीं आएगा? क्या वो बाप सर उठा के जी सकता है माशरे के अंदर? क्या उस बाप को लोग गालियां नहीं देंगे? क्या उस बाप के ऊपर इल्जाम नहीं आएगा? बहन ही इसी तरह इस माह मुबारक की हुरमतों को जिन जोनों लोगों ने चार चार किया है, चाक चाक जो कर रहे हैं, जिस महीने की हुरमत का एहतराम कुफारे मक्का, कुरैश मक्का भी किया करते थे, यकीनन वो अल्लाह उनसे राजी और खुश नहीं होगा। जो गुनाह करते हैं, जो पाप करते हैं, जो कत्लो गारत करते हैं, फितना फसाद करते हैं, एहतराम नहीं करते इस महीने का, जिस महीने का एहतराम खुद अल्लाह करता है उस महीने का एहतराम नहीं करते, ऐसे लोगों का भी एहतराम नहीं होता है, ऐसे लोगों की कोई इज्जत आबरू नहीं होती, ऐसे लोगों का कोई मौकिफ नहीं होता। अजीजा ने गिरामी, ये जो अय्याम है, शैतान चाहता है कि तुम्हें इन्हीं सब खुराफातों में मशगूल रखे, मुजाहरे करो, ये करो, निकलो, उनको गाली दो, उनके खिलाफ कुछ नहीं। ये महीना इज्जत आबरू से जीने का महीना है, कुर्बानी का महीना है, कुर्बानी दो, सब्र करो, अल्लाह अपने नबी की हिफाजत के लिए काफी है। इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़ईन,
वल्लाह यासिमुका मिनन नास। अरे नबी को मारने के लिए, नबी को नबी की पैरों के चाप से मक्के की गलियों को महरूम करने के लिए खून आशाम तलवारें निकाली गई थी। निकाली गई थी कि नहीं निकाली गई थी? मक्के की सरजमीन में हर कबीले का नौजवान खानवादे नबुवत को घेर खड़ा था कि अब और तब मोहब्बत के फैसले कर देने, खत्म कर देना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्लाह ने अपने नबी को बचाया कि नहीं बचाया? बोलो, तुम क्या बचाओगे जटल्ली? तू अपने जान, तू अपने ईमान को बचा ले। सबसे बड़ी अच्छा चीज तो यह है, वो नबी अल्लाह अकबर अपने नबी को, अपने अल्लाह खुद बचाने वाला है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला बचाएगा अल्लाह, और ये हिला को बर्बाद होंगे। तो ये शैतान चाहता है कि तुम किसी भी तरह से मुश्तगिल हो जाओ, जज्बात में आओ और खड़े हो जाओ, बम ब्लास्ट करो, ये करो वो करो, और उसके बाद तुमको घेर करके मारे पीटे कटवाए, जलील करे, रुस्वा करे। आज चंद खिलंडरों ने यह हरकत कर वाकई हमारी पेशानियों पर नदामत और शर्मिंदगी के टीके लगाए हैं। इनको करारे वाकई सजा मिलनी चाहिए। ये जो अय्याम हैं, ये 10 ज़िलहिज्जा पहली तारीख से लेकर के 10वीं नौवीं ज़िलहिज्जा तक अल्लाह ने कसम खाई, वल फजरी वल अयालिन अशर, कसम है फजर की और कसम है 10 रातों की। तमाम मुफस्सिरीन कहते हैं अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से कि ये 10 रातें ये ज़िलहिज्जा की पहली रात से लेकर के और नौवीं दसवीं 10 ज़िलहिज्जा की रातों तक के ये दिन। तो अल्लाह तबारक व तआला बहाना किसी बहाने से अपने बंदे को माफ करता है। कोई मौसम भेजता है, रमजान का मौसम हो कि रोजों का मौसम, हर हफ्ते जुमेरात का मौसम आता है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं बंदों के आमाल अल्लाह तक पहुंचते हैं, हर जुमेरात को पेश किए जाते हैं। फिर बंदा अल्लाह पूछता है किस हालत में, तो कहा अल्लाह रोजे से। अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी से पूछा गया आप क्यों रोजा रखते हैं जुमेरात को? कहा मैं इसलिए रखता हूं कि आमाल अल्लाह के यहां पेश किए जाते हैं, फरिश्ते लेके जाके पेश करते हैं, तो मैं ये चाहता हूं कि मेरा अमल अल्लाह के दरबार में पेश हो, उस वक्त मैं रोजे से। अल्लाह अकबर। तो ये मौसम है ना, तो ये मौसम भी ज़िलहिज्जा के अल्लाह ने मगफरत के आपको दरगुजर के दिए हैं, और उसके अंदर अजर और सवाब अल्लाह बढ़ा देता है। और अल्लाह ताला की ये सुन्नत है कि नबियों को नबियों पे फजीलत, तिलकल अल्लाह रब्बुल इज्जत दिनों को दिनों के ऊपर फजीलत फरमाई, तिलकल रुसुल फद्दलना बादहुम अला बाद, रसूलों को अल्लाह ने बाद रसूलों पर फजीलत अता फरमाई, दिनों को दिनों पर महीनों, रमजान का महीना सैयदुश्शुहूर तमाम महीनों का सरदार कहलाता है, जुमा का दिन तमाम महीनों का सरदार कहलाता है, दिनों का सरदार कहलाता है, लैलतुल कद्र तमाम रातों का कि सरदार कहलाती है कि नहीं है? तो अल्लाह ताला ऐसे ही पांचों उंगलियां बराबर नहीं हैं ताकि इनसे काम हो, ऐसे ही अफ़ो दरगुजर नेकी कमाने के मौसम ये अल्लाह ने 10 दिन। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि रोजे के 10 रातें मुबारक हैं, रमजान के महीने की 10 रातें आखिरी अशरा रमजान गया, आखिरी अशरा मुबारक हैं, और ज़िलहिज्जा के 10 दिन मुबारक हैं जिनकी कसम अल्लाह ने खाई है, और इसके अंदर आमाल नेकियां बढ़ा दी जाती हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मा मिन अय्यामिन अल अमल الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام, यानी अय्याम अल अशर, पूरे साल के दिनों में, गौर से हदीस सुनो, पूरे साल के दिनों में कोई भी दिन, उन दिनों में अमले सालेह करना उतना अल्लाह को महबूब और प्यारा नहीं है जितना इन 10 दिनों में नेक अमाल करना अल्लाह को महबूब और प्यारे। बात समझ में आई? ये 10 दिन जो हैं इनमें नेक अमाल करना ये अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब, बहुत ज्यादा प्यार आम दिनों के मुकाबले में। सहाबा ने कहा फकालू वलल जहाद फी सबीलिल्लाह या रसूलल्लाह, साहबा ने कहा अल्लाह के नबी क्या जहाद फी सबीलिल्लाह भी उतना अफजल नहीं है और दिनों में? आपने फरमाया वलल जहाद फी सबीलिल्लाह इल्ला, हां हां जहाद फी सबीलिल्लाह भी उतना अहम और इतना बाबरकत और इतना अफजल नहीं है आम दिनों में करना जितना इन दिनों के अंदर। आपने फरमाया इल्ला सिवाय उस आदमी के, रजुलुन खरज बिमालिही व दमिही, सिवाय उस आदमी के जो बंदा अपने माल के साथ और अपनी बेनफसी अपनी जान के साथ अल्लाह की राह में जहाज के लिए निकला, फलम यर्ज मिन ذلك بشيء, तो उसमें से कोई चीज वापस नहीं, यानी वो शहीद हो गया, अपने माल अपने जान सब कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया, उसका मकाम अपनी जगह है।
उसका मकाम अपनी जगह है। यह हदीस जो है सही बुखारी की और अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी। तो मेरे अजीजों, ये एक मसला की इन दिनों को मुबारक समझते हुए ज़्यादा से ज़्यादा खैरात करो, सदक़ात करो। आसान सबसे रोज़ा रखना है, अल्लाह तौफीक दे तो रोज़े रखो, क्योंकि रोज़े की बहुत बड़ी फजीलत है, मकाम। इसी तरह से कुर्बानी, ये सबसे अफजल अमल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफजल अय्याम दुनिया यौम नहर व यौम कर्र। दुनिया के दिनों में सबसे अफजल दिन कुर्बानी का दिन है, और यौम कर्र यानी मीना में ठहरने का दिन है। अल्लाह अजीजा ने गिरामी, तो कुर्बानी करो, यह अफजल अय्याम अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब है। ये कुर्बानी सबसे ज्यादा महबूब है। इसका मतलब इंशाअल्लाह ताला अगले सनीचर को बकरीद पड़ेगी, जुमा को यौम आरफा है, जुमे को यौम आरफा है सऊदी अरब के अंदर। बेरा तो जो लोग कुर्बानी का इरादा रखते हैं या नहीं रखते थे, आप उन्होंने नीयत की है, तो अभी से वो अपने नाखून अपने बाल काटना छोड़ दें, ठीक है, एहतियात करें, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। और उसके बाद यौम अरफा का रोजा 9 ज़िलहिज्जा को आएगा। 9 ज़िलहिज्जा को अरफा का काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूमु 9 मिन ज़िलहिज्जा। बाद मुहद्दिसीन ने कहा पहली तारीख से 9 तारीख तक मुसलसल रोजा रखना यह भी सुन्नत है, लेकिन कुछ लोगों ने कहा यौम अरफा 9 ज़िलहिज्जा को होता है, इसलिए उस दिन रोजा रखना ज्यादा अफजल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में फरमाया, और उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की हस्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस भी आती सही मुस्लिम के अंदर कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सियाम यौम अरफा अहतसिबु अला अल्लाह अन युकफ्फर सनतल मा सनतल लती क़ब्लहु व सनतल लती बादहु रवाहु मुस्लिम। अल्लाह के नबी फरमाते हैं यौम अरफा 9वीं ज़िलहिज्जा का रोजा रखना, मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह 2 साल के गुनाहों को, उसके अगले और पिछले 2 साल के गुनाहों को अल्लाह माफ फरमा देता है। इसलिए यौम अरफा आने वाला है, कौन से दिन आएगा बोलो, जुमे के दिन। अब पूरी दुनिया में जहां जहां भी, कोई जरूरी नहीं जुमे का, जहां जहां भी 9 ज़िलहिज्जा आएगा वो यौम अरफा होगा। याद रखो यह मसला, बहुत सारे लोग गलत फहमियां फैलाते हैं, मियां सऊदी अरब में यौम अरफा फलाने दिन है तो हम यौम अरफा यहां यह मनाएंगे, रोजे का ईद का तो अपने अपने चादों से मसला हल करते हैं, लेकिन जब यौम अरफा होता है अरफात का तो यहां अरफात के हिसाब से। यह एक बहुत बड़ी भूल है और यह एक बहुत बड़ा मसला है बहरहाल, लेकिन मेरा यह पैगाम और शक और शुबहे को मैं दूर करूंगा इंशाल्लाह यौम जुमा आने वाले जुमा को इंशाल्लाह, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है, मैं और मसले आपकी खिदमत में रखना चाह रहा हूं। लेकिन इतना आप समझ लें कि जहां आप, क्योंकि सऊदी अरब के हिसाब से अगर यौम अरफा मानेंगे, मैं एक इशारा देके अपनी बात मुकम्मल करूं क्योंकि इसकी तफसील है, तो कभी भी हर आदमी यौम अरफा के सऊदी अरब के हिसाब से रोजा नहीं रह सकता है, क्योंकि सऊदी अरब के मगरिब के अंदर, पश्चिम के अंदर, वेस्ट में बहुत सारे ममालिक हैं कि जब यहां यौम अरफा हो रहा होता है तो वहां यौमुल अदहा की नमाज हो रही होती है कुर्बानी की। बात समझ में आई? तो वो बेचारे कैसे यौम अरफा को रोजा रखेंगे। इसी तरह मशरिक बईद में, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बांग्लादेश में, नेपाल में, थाईलैंड में, इंडोनेशिया में, अब मशरिक बईद में जब यहां यौम अरफा होगा, वहां लोग रोजे, वहां लोग क्या कहते हैं, वहां का टाइम अलग होगा, 2-2, 3-3 घंटे, 4-4 घंटों का फर्क पड़ता है, वो कैसे यौम अरफा का रोजा रखेंगे, वहां लोग इफ्तारियां कर रहे होंगे, यहां यौम अरफा का रोजा शुरू होगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? इसलिए और अहले इल्म का यह मुत्तफ़िका फैसला है कि यौम अरफा जिस मुल्क में, जहां जिस हिसाब से, चांद के हिसाब से पड़ रहा है, वो उस हिसाब से रखें। बाद अहले इल्म ने कहा कोई मसला नहीं, आज साइंस का दौर है, मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया, व्हाट्सएप, ये वो, लोगों को फटाफट चांद का पता लग जाता है, तो 2 रोजे रख लो, 3, यहां के हिसाब से भी रख लो, वहां के हिसाब से भी रख लो, रोजा तो रखना इबादत है, कोई ऐसी बात तो नहीं है, और सहाबा रखा करते थे, कोई मुश्किल नहीं है, रख लो, झगड़ा ना करो, लड़ाई ना करो, लेकिन अगर कोई नहीं रखता तो उसको बुरा मत कहो, और कोई रखता है तो उसको भी बुरा मत कहो। बात समझ में आई कि नहीं? इसलिए यह मसला मैंने आप हजरात की खिदमत में रख दिया, ताकि, और रोजे का जो मसला है आपको पता ही, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोजे का बदला 10 गुने से लेकर अल्लाह ताला 700 कुल्लु अमल इब्ने आदम युज़ाफ युज़ाफ लहू युज़ाफ अलहसन बिअशर अमसालिह इला 700 ज़िफ इला माशा अल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 10 गुने से लेकर 700 गुना अल्लाह ताला जो है हर अमल का बदला देता है
इल्ला सौम यकूलुल्लाहु तआला इल्ला सौम फइन्नहु ली व अना अज्ज़ी बिह, सवाए रोजे के हर अमल का सवाब 10 गुने से लेकर 100-700 गुना अल्लाह देता है, लेकिन रोजे का जो सवाब अल्लाह तबारक व तआला कहता है मैं रोजा बंदा मेरे लिए रखता है इसलिए उसका अजर मैं दूंगा। अल्लाह अकबर। और वो देने पे आएगा तो उसके खजाने में किसी चीज की कमी है? कतरे को जर्रे को आफ्ताब बनाने वाला अल्लाह, अल्लाह अल्लाह ताला हमारे हर अमल को पूरा फरमाए और हमें जिंदगी में रोजा रखने की तौफीक अता फरमाए। अजीजाने गिरामी, जैसा कि चांद के मसले को मैंने आप हजरात की खिदमत में रख दिया, योम अरफा का रोजा 9 ज़िलहिज्जा को जो लोग यहां हैं उस हिसाब से रखें, जो अपने अपने हमारी आवाज दुनिया के गोशे गोशे में जा रही है जो वहां रहते हैं वहां अपने चांद के हिसाब से 9 ज़िलहिज्जा का रोजा रखें, यहां के हिसाब से भी 9 ज़िलहिज्जा का रोजा रख लें, कोई हर्ज नहीं है। बहरहाल तो इस माह ज़िलहिज्जा की कुछ खसूसियात भी अखीर में मैं आपको बताता चलूँ। एक तो ये कि अल्लाह ने इन अयाम में जिन अयाम में हमने ज़िंदगी हम गुजार रहे हैं इनकी बड़ा एहतराम किया, अल्लाह ने इनकी कसम खाई, अल्लाह तबारक ताला ने इनको अयाम मालूमात कहा कि ये चंद मालूम और गिने चुने दिन हैं, इसमें तकबीर बयान करो तहमीद बयान करो। यानी तकबीर, चाँद जैसे ही ज़िलहिज्जा का निकलता था सहाबे कराम तकबीर बुलंद करना शुरू करते थे, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, गलियों में बाजारों में घरों में औरतों की मर्द हों औरतें धीमे धीमे हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर बाजारों में निकल जाते थे, किसी को कहते नहीं थे कि तुम भी कहो बल्कि खुद ही जोर जोर से कहते हुए चलते थे, लोग सुनते थे तो लोग भी कहते थे और इतना कहना शुरू कर देते थे कि पूरा बाजार तकबीर की आवाजों से गूंज उठता। अल्लाह जो इज्तमाही तौर पर, यह नहीं कि लाउड स्पीकर में पढ़ना शुरू करो, आजकल के मुल्लानों की तरह शहरी जगा रहे हैं लाउड स्पीकर में जगा रहे हैं और फॉल पक रहे हैं लाउड स्पीकरों में से अजान, हराम काम करने से हलाल भी कभी कभी मुश्किल हो जाता है, बात समझ में आए कि हलाल काम भी को भी खतरा हो जाता है, इसलिए हराम कामों से बचो बिदात से बचो। हाँ अलग अलग से आप काम कर रहे हैं कुछ भी कर रहे हैं, अल्लाह अकबर अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, ये 13 ज़िलहिज्जा की शाम तक आप करते रहे और एक तकबीर मुकय्यद है जो 9 ज़िलहिज्जा से शुरू होती थी, जो ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि 9 ज़िलहिज्जा से शुरू करते थे, यानी हर नमाज के बाद इमाम सलाम फेरता था कहता अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ये भी 13 योम तशरीक 13 ज़िलहिज्जा तक। 4 दिन ईद बकरीद के होते हैं, कितने बोलो? 4 दिन, एक तो योम नहर है कुर्बानी जिस दिन 10 तारीख को, और 3 दिन अय्याम तशरीक के, इन 4 दिनों में कुर्बानी होती, ये 4 दिन आपको मुकम्मल तकबीरात कहने ही कहने हैं, ये सुन्नत है जिसे जिंदा करें आप जो मर चुकी है, अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। योम तरविया 10 दिन, इन्हीं 10 दिनों के अंदर 8वीं ज़िलहिज्जा को हुज्जाज मक्कतुल मुकर्रमा से मैदान मिना की तरफ फ्लाइंग करते हैं, जाते हैं फ्लाइंग करते हैं और वहां पहुंचकर अल्लाह के जिक्र के लिए जमा होते हैं। योम अरफा अल्लाह अकबर, इस दिन के फजाइल और बरकात तो इतने हैं, बस आपको मैं एक ही हदीस बता के अपनी बात खत्म करूंगा, वो ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती हैं कि मा मिन यौमिन अक्सर मिन अन यअतिक अल्लाह फीह अब्दन मिन النار मिन यौम अरफा, कि अल्लाह ताला और दिनों के मुकाबले में अल्लाह के अपने बंदों को जहन्नम से जितना योम अरफा को आजाद करता है जहन्नम की आग से, उतना साल के बाद 12 महीनों में किसी दिन भी अल्लाह जहन्नम से आजाद नहीं फरमाते हैं। तो अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह से मगफरत मांगो, योम अरफा को खसूसी तौर पर, ये सिर्फ हाजियों के लिए नहीं, और योम अरफा का रोजा रखो ये सिर्फ गैर हाजियों के लिए, हाजी लोग योम अरफा को रोजा नहीं रखेंगे, उनके लिए मना है, उनके लिए हराम है योम अरफा को रोजा रखना, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे से नहीं थे, सिर्फ गैर हाजियों के लिए अल्लाह ने यह तोहफा दिया। इसी तरह योम नहर है कुर्बानी का है, इसी दिन यही वो दिन है जिस दिन अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माइल को ज़बह करने का हज़रत इब्राहिम को हुक्म दिया था। तो इस महीने की खसूसियात हैं, इन दिनों की खसूसियात हैं, इनका एहतराम कीजिए। अक्लमंद आदमी वो है जो इन मौके से, इन मौसम बहार इबादत के मौसमों से फ़ायदा उठाए, शर बुराई फितना से बचे, शैतान के खोल और मखोल और मकर व फरेब से बचा रहे, लोगों को बचाए, अमन और शांति का लोगों को दर्श दे, प्यार और मोहब्बत से लोगों को करे कुर्बानी, प्यार और मोहब्बत से करे। इंशाल्लाह कुर्बानी के मसले अगले जुमे को हम बयान करने की कोशिश करेंगे, अल्लाह ताला हमें और आपको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, इन अय्याम के एहतराम करने अल्लाह हमें हर शर और बुराई के करने से महफूज रखे और तमाम आलम इस्लाम के अंदर अमन और सुकून से अल्लाह ताला इन अय्याम को गुजरने और गुजारने की सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे माँ बाप के ऊपर रहम फरमाए, अल्लाह ताला
तमाम आलम इस्लाम के मुसलमान भाई बहनों के ऊपर रहम फरमाए और सबको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, सबको तौहीद व सुन्नत के ऊपर चलने की तौफीक अता फरमाए। बारे इलाहा आलम इस्लाम से जितने भी हुज्जाज हज बैतुल्लाह के लिए तशरीफ लाए हैं, अल्लाह ताला उन्हें बखैर खूबी उनके हज को हज मबरूर हज मकबूल बनाते हुए अल्लाह उन्हें अपने वतन बखैर खूबी से वापस आने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह खादिमुल हरमैन शरीफैन मुमलकत सऊदी अरबिया जो ज़ौफुर रहमान के लिए जो खिदमात पेश कर रहे हैं, अल्लाह इन्हें मजीद खिदमात पेश करने की तौफीक अता फरमाए और इज्जत व आबरू से अल्लाह सबको रुखसत करने की तौफीक अता फरमाए और अमन व सलामती के साथ पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम का हसीन और खूबसूरत पैगाम पहुंचाने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर्रऊफुर रहीम।